हेलो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। जो ट्रेन में बैठकर खिड़की के पास फ़ोन चलाते हैं ना, उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। ये देखो भाई, आराम से खिड़की के पास बैठकर मज़े में कुरकुरे खा रहा होता है, लेकिन इसको कुछ नहीं पता होता है कि मेरा फ़ोन चोर सकता है या नहीं चोर सकता। और देखो, एक ऐसे एक सरफेरा चोर घूम रहा होता है। देखो, ये सरफेरा चोर होते हैं ऐसे। और देखो, रुमाल बांध कर आराम से, जैसे देखो ट्रेन ने धीरे धीरे चलनी स्टार्ट होती है और जैसे ही ट्रेन देखो रफ्तार पकड़ती है ना, वैसे इसका फ़ोन छीन कर भाग जाता है। अब देखो, इसके साथ तो बहुत गलत हो गया ना। ऐसे सरफरे चोर के लिए आपको कहते हैं कमेंट